अरे ये क्या, बिल्ली का बच्चा रो रहा है, पीछे से ट्रेन आ रही है। ओहो, इसको तो, ये तो चल भी नहीं पा रही है। ओहो, ये क्या, ये तो कुत्ता आ गया है। इस कुत्ते ने इसको बचाया है, वाह भाई वाह। अब ये इसको बचा करके कहाँ लेके जाएगा। ओहो, ये तो अपने लगता है अपने घर लेके जा रहा है इसको। वाह भाई वाह, बहुत अच्छी बात है। ऐसे ही इंसानियत दिखानी चाहिए, एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। लगता है ये कुत्ता अपने घर के पास पहुँच गया है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। वाह, इसने तो खाना भी बनाया है। वाह वाह, अब लगता है इनके बीच गहरी दोस्ती हो गई है। वाह, ये तो एक देखो, एक साथ बैठे हुए हैं सोफे के ऊपर। वाह, बहुत अच्छी बात है, इंसानियत है। ओ ये क्या, चूहे को इनके मालिक ने घर से बाहर निकाल दिया। ये तो गलत है जी, ये तो बिल्कुल गलत है।